क्या आपने कभी सोचा है कि स्पेस की आवाज कैसी होती है? पहली बात तो अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत है और यहाँ कोई हवा मौजूद नहीं है, क्योंकि अंतरिक्ष एक वैक्यूम है और ध्वनि तरंगें वैक्यूम के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती। लेकिन फिर भी अंतरिक्ष में मौजूद रेडियो वेव्स द्वारा वस्तुओं की आवाज को सुना जा सकता है और वैज्ञानिकों ने इसी तरह स्पेस से आने वाले रेडियो वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट किया। तो चलिए अंतरिक्ष में मौजूद उन रहस्यमयी आवाजों को सुनते हैं।